कौन बोला? क्योंकि अपना टाइम आएगा। दादी, अरे क्या हुआ? हिचकी? जरूर कोई याद कर रहा होगा, नहीं तो पक्का कोई गाली दे रहा है। तू नाम लेके देख, अभी ठीक हो जाएगी। दादी रहने दो। मम्मी, तो हम सब के साथ ये हिचकी वाला टाइम कई बार आ ही जाता है, जिसमें हमें समझ ही नहीं आता कि हमारे शरीर को हो क्या गया है और ये अजीब अजीब आवाज़ें क्यों आ रही हैं। लेकिन इस हिचकी को ठीक करने से पहले आइए हम ये जान लेते हैं कि ये हिचकी आती क्यों है, और जब हिचकी आती है तो हमारी बॉडी के अंदर क्या हो रहा होता है। क्या हिचकी आने की इस कहानी का मेन हीरो है हमारा अपना डायफ्राम। हमारे लंग्स के नीचे मसल से बनी एक प्लेट होती है जिसे हम डायफ्राम कहते हैं, और ये डायफ्राम ऑक्सीजन लेने और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ने में हमारी मदद करता है। जब भी ये डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट यानी कसता है तो हमारे लंग्स में एयर भर जाती है, और जब ये रिलैक्स करता है तो हमारे लंग्स से, हमारे मुंह से सारी एयर बाहर निकल जाती है। हमारे इस डायफ्राम को कब मूव करना है और कैसे मूव करना है ये हमारा दिमाग तय करता है, और डायफ्राम को मूव करने का आदेश भी हमारा दिमाग ही देता है। तो ये डायफ्राम हमारी ब्रीदिंग में मदद करता है, लेकिन ये हिचकी कैसे आती है? देखा गया है कि जब भी हमें हिचकी आती है तो हमारा दिमाग हमारे डायफ्राम को एकदम से कसने का सिग्नल देता है, जिसके कारण हमारे गले के अंदर खूब सारी एयर एकदम से चली जाती है। तो जब हमारी बॉडी एकदम से ये खूब सारी एयर अपने अंदर लेने की कोशिश करती है तो हमारे गले में मौजूद वोकल कॉर्ड्स एकदम से बंद हो जाती हैं, और ये आवाज उन्हीं के बंद होने की आती है। लेकिन ऐसा क्यों होता है? हमें ये तो पता है कि हिचकी आते समय हमारे अंदर क्या होता है, लेकिन हम अभी तक ये नहीं पता लगा पाए हैं कि ये हिचकी आती क्यों है, और हिचकी आने का कारण अभी तक एक मिस्ट्री, एक रहस्य ही है। ज़्यादातर समय देखा गया है कि जब हमारे डायफ्राम के नीचे मौजूद स्टमक किसी भी कारण से स्ट्रेच होता है तो हमें हिचकी आने लगती है, जैसे कि हमारे स्टमक के अंदर खूब सारी एयर चली जाना, ज़्यादा तेज़ी से खाना या पीना, साथ ही साथ ज़्यादा रोने, हंसने या एक्साइटमेंट की वजह से भी हिचकी आते हुए देखा गया है। हमारे साथ साथ बहुत से और जानवरों को भी हिचकी आती है, और सिर्फ बड़ों को ही नहीं बल्कि पेट के अंदर होने वाले बच्चों को भी हिचकी आते हुए देखा गया है। वैज्ञानिक अभी भी इस प्रश्न का जवाब खोजने में लगे हुए हैं, और अभी तक कुछ थ्योरीज के मुताबिक यही कहा जा रहा है कि यह हिचकी हमें हमारे एवोल्यूशन के द्वारा मिला एक तोहफा हो सकता है, जिसका पहले ज़रूर कोई काम रहा होगा, पर अब इंसानों में शायद इसका कोई फंक्शन नहीं है। कैसा है ना, इंसान ने इतने सारे सवालों के जवाब ढूंढ लिए हैं, पर ये छोटी सी हिचकी के पीछे का कारण हम अभी तक नहीं समझ पाए हैं। ये तो है। ओए, हिचकी गई, लेकिन कैसे? ज़्यादातर समय बिना कुछ किए ही ये हिचकी चली जाती है, लेकिन अगर लंबे समय तक ये हिचकी ठीक ना हो तो लोग इसे ठीक करने के लिए काफ़ी अलग अलग चीज़ें ट्राई करते हैं, जैसे कि एक साथ खूब सारा पानी पीना, अपनी सांस को कुछ देर तक रोक के रखना, या किसी एक जगह पर ध्यान लगाना। पर ये तरीके भी हर किसी के लिए काम नहीं करते। वैसे आप क्या करते हैं जब आपको हिचकी आती है? तो अगर आपके पास भी हिचकी को रोकने का कोई ऐसा ही तरीका है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ताकि आपका आजमाया तरीका कोई अपने बुरे समय में ट्राई कर सके। अब आपको पता ही है मैं क्या कहने वाली हूँ, और आपको पता ही है आपको क्या करना है, लेकिन फिर भी तोते की तरह बोलते हुए मैं आपको याद दिला दूंगी कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, कमेंट्स कर सकते हैं, और अगर आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, घंटी भी दबा सकते हैं। मैं मिलती हूँ आपको अगले हफ्ते एक नए मज़ेदार प्रश्न के साथ। ओवर एक्टिंग।